मैं डॉक्टर मोहन शर्मा। आज हम बात करेंगे आजकल जो ये सर्दी, जुखाम, खांसी, गले में खराश, इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, ये है प्रॉब्लम्स वायरस की वजह से भी हो सकती हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती हैं, पर ज़्यादातर ये है एक तरह के जो वायरसेस होते हैं उनकी वजह से हो रहा है। तो इसमें जैसे ही हमें इस तरह के सिम्टम्स, सर्दी के सिम्टम्स, गले में खराश, खांसी वगैरह जब भी ऐसा महसूस होने लगता है, तो हमें सर्वप्रथम यानी सबसे पहले हमें इसके उपचार के लिए हमको गर्म पानी का सेवन करना प्रारंभ कर देना चाहिए। गर्म पानी में यदि हो सके तो थोड़ा सा हम उसमें हल्दी डाल लें, थोड़ा अदरक डाल लें, थोड़ा तुलसी के पत्ते डाल लें, और उस पानी को अगर हम पीते रहें तो बहुत जल्दी हमारा यह सर्दी जुखाम ठीक हो जाता है। यह बहुत ही साधारण उपाय है। कई बार यह 3 दिन में ठीक हो जाता है, किसी को 5 दिन ले लेता है, किसी को 7, किसी को 15 दिन भी ले लेता है, बहुत ज़्यादा अगर किसी को होता है तो। लेकिन हम इसमें अगर अपने कुछ घरेलू उपाय करें तो वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि जैसे ही सर्दी हुई यानी जुखाम हुआ तो जो हमारा कफ़ शरीर में से जो निकलना चाहिए, अगर हम कुछ इस तरह की जो एंटी कोल्ड मेडिसिन्स जो आती हैं वो दवाइयाँ अगर ले लेते हैं तो वो जो कफ़ हमारी बॉडी जिसको निकालना चाहती है, वो एक तरह से जो शरीर के अंदर यानी टॉक्सिन्स हैं, शरीर उन टॉक्सिन्स को निकालना चाहता है, और वो टॉक्सिन अगर हमारे अंदर रुक जाते हैं तो जो सर्दी जुखाम, जो वायरल जो भी इन्फेक्शन है, जो जल्दी ठीक होने के बजाय वो काफ़ी लंबा टाइम ले लेता है। ये जो दवाइयाँ होती हैं जो एंटी कोल्ड, ये सिम्टोमेटिक रिलीफ देती हैं, यानी थोड़ा सा हमारे सिम्टम्स जो हमें महसूस होते हैं उनको कम कर देती हैं। तो यदि हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ महसूस हो रही है, उस समय वो दवाई ली जा सकती है। जैसे अगर गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो कोई भी मतलब ज़्यादा दर्द होने पर, अन्यथा थोड़ा बहुत दर्द होने पर कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसकी होम रेमेडीज़ ही ऐसी हैं जो उनसे आदमी ठीक हो जाता है। तो सबसे पहले मैं होम रेमेडीज़ वाली ही बात बताऊंगा कि जब भी इस तरह का हो तो आदमी को गर्म पानी लेना शुरू कर देना चाहिए। दूसरा, दिन में 3 बार गर्म पानी में यानी गुनगुने पानी में थोड़ा नमक, थोड़ा हल्दी डाल करके दिन में 3 बार गरारे करें। शुरू में 3 बार करें, फिर दूसरे तीसरे दिन से 2 बार करें, फिर 1 बार करें, और तीसरे चौथे दिन वो ठीक हो जाता है। दूसरा, पीने में गर्म पानी का प्रयोग करें, तो धीरे धीरे से ये सर्दी जुखाम खांसी ये सब में आराम हो जाता है। यदि बहुत ज़्यादा अगर हम तकलीफ़ हो रही है कि भाई दर्द हो रहा है, अच्छा, दूसरा ये है कि अगर हल्का हल्का फ़ीवर भी अगर हो रहा है तो एकदम किसी भी तरह की यानी फ़ीवर को ख़त्म करने वाली दवाइयाँ जैसे पैरासीटामोल वगैरह एकदम नहीं लेना चाहिए। कारण जो शरीर में हमारे वायरस एंटर कर गया है तो हमारी बॉडी का ये एक नेचुरल बॉडी हमारा ट्रीटमेंट करती है। यानी ट्रीटमेंट कैसे
कि उस वायरस को मारने के लिए हमारी बॉडी टेम्परेचर बढ़ाती है अपना, यानी शरीर के अंदर गर्मी पैदा करती है, क्योंकि गर्मी के अंदर वो वायरस ज़िंदा नहीं रह सकता। इसलिए हमारे शरीर में गर्मी को बढ़ा करके उस वायरस को मारने के लिए शरीर का टेम्परेचर बढ़ता है। यह शरीर खुद ट्रीटमेंट करता है, यानी उस वायरस को खुद मारने की कोशिश करता है।